अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ सुफ़ियान। ये है मेरा पहला टाइम व्लॉग बनाने का। हम जा रहे हैं नॉर्दर्न ट्रिप पे। आप इस व्लॉग में देखेंगे ठंडियानी टॉप और शरान फॉरेस्ट के कुछ हसीन नज़ारे। बने रहिए मेरे साथ। तो ये पिंडी स्टेशन के बाद और ये अभी स्टे किया कुछ देर के लिए। निकलने के बाद ही उल्टे हाथ पे और ये चाय पड़ी है, ये बैग पड़ा है, कैंप पड़ा है और ये भी स्टे के लिए रुकना है। देखते हैं रात का किधर उठते हैं। जी इस टाइम पे ठंडियानी टॉप पे मौजूद हूँ मैं, गेस्ट हाउसेस में गवर्नमेंट की तरफ से ये। और कल हमने सफ़र शुरू किया था अपना पिंडी से और गलियात से होते हुए आए थे। अम्ब्रेला वाटरफॉल पहले गए, फिर सज्जी कोट और उसके बाद नथिया गली वाली साइड से होते हुए ठंडियानी टॉप पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुड मॉर्निंग फ्रॉम ठंडियानी टॉप। कल रात में कैंपिंग करने के लिए ठंडियानी टॉप पर पहुंचे थे, बट बदकिस्मती के साथ हम कैंपिंग तो नहीं कर सके, लेकिन स्टे किया ठंडियानी टॉप पे। और ये कुछ उसके व्यूज़ हैं और उम्मीद है आज ठंडियानी टॉप से निकलेंगे और शरान की तरफ जाके कैंपिंग करने का मौका मिलेगा। और ये व्यू है ठंडियानी टॉप के। गेस्ट हाउसेस हैं गवर्नमेंट के, 4000 से 8000 चार्जेस हैं। और इंशाल्लाह आज ठंडियानी टॉप से निकलेंगे शरान फॉरेस्ट की तरफ। कल जाके कैंपिंग का इरादा है शरान फॉरेस्ट में, मिलते हैं वहाँ जाके। ये रही CG 125, ये ठंडियानी और ये नी पैड वगैरह और तैयारी हो रही है वापसी की अब। फाइनली जी शेरा शरान आ गया है और सूफी भी शेरा के साथ। बहुत ही टफ, उसके बाद फाइनली बहुत ही टफ ट्रैक के बाद शरान फॉरेस्ट। जी बहुत टफ है ट्रैक। तो ये दोस्त जा रहे हैं, वो लोकल है पीछे एक बंदा जो आ रहे हैं। ये लड़के हैं पंजाब से। वापसी में पता लगेगा किस तरह है जाना। अभी तो खुशी सब जा रहे हैं। ये ट्रैक से वापसी आते हुए हालत टाइट होगी बंदों की। ये जी कुदरती चश्मा, पाइप लगा है पानी का। ट्रैकिंग पे थक चुके हैं वापसी आते हुए और पानी पी रहे हैं। बाकी लोग पीछे आ रहे हैं। यार ट्रैक के हवाले से बताओ आप। बड़ा औखा कैसा रहा भाई आपका ट्रैक? यार बहुत मुश्किल रहा है, बहुत मुश्किल था। एक दफा पता चल गया कि ट्रैक है। ट्रैक है। आपका भाई? यार इतना मुश्किल तो नहीं था, लेकिन एंड में जाके चढ़ाई है थोड़ी सी। हाँ खान भाई? बहुत मुश्किल था भाई, बहुत मुश्किल था, लेकिन शुक्र है पहुंच गए। वापसी पहुंच गए। ये खान भाई पहले भी करते रहे, ये चारों दोस्त और अंकेल भी पहले होके आ चुके हैं।
लेकिन कहते हैं रंकेल में इतनी मुश्किल नहीं है इधर। पैदल गए थे, रत्ती गली भी गए थे। रत्ती गली में भी गए थे और रंकील, लेकिन ये थोड़ा सा सख्त है। ये सख्त है। इसकी चढ़ाई ज्यादा। वापसी में घोड़ा लाजमी है, वापसी में घोड़ा लाजमी है। हाँ, वापस भी घोड़ा लाजमी है। जो बंदे जाएंगे घोड़े वाले से पहला बात की करें। ये हम 8-10 बंदे गए थे माशाल्लाह। मैं और शाहरुख भाई थोड़ा ठीक आए, बाकी शाहरुख भाई बताएंगे किस तरह का ट्रैक। माशाल्लाह ट्रैक तो बहुत टफ था, जो यानी कि हेल्दी लोग थे उनके लिए बहुत मुश्किल थी, और ट्रैक भी काफ़ी टफ था, यानी कि देखने में जो है ना बहुत ज़्यादा गंदा था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो मेरा काम है डेली का रूटीन वाइज, उसकी बिना पे मैंने तो आसान से कर लिया उसको ट्रैक। और ये रिव्यू लिए कुछ बंदों के, और ये रहे शाहरुख भाई, ये भाई हमारे साथ थे। ये भाई थोड़े से टके हैं, अच्छा गाइड को इनकी दिया बिल्कुल बस हो चुकी है। हाथ खड़े हैं भाई के। ये कि थोड़ा फिज़िकल हेल्थ ठीक होनी चाहिए अगर ट्रैक करना है आपने कोई भी, चाहे वो मुश्किल टॉप हो, मंशी टॉप हो, फिट होनी चाहिए, अम्ब्रेला वाटरफॉल हो या ये शारान वाला हो, माइंडली अपने आप सेट कर देगी। फिज़िकली फ़िट होना चाहिए बंदा। ये माशाल्लाह इन भाई ने बिल्कुल ठीक किया, वो फिट आए ये। मिलते हैं नीचे जाकर ट्रैवल भट्टी के उस्मान भाई के ब्लॉग में। जान भाई वापसी पहुंच गए ट्रैक करके, और अभी वापसी नीचे कैंप की तरफ जा रहा हूँ। थोड़ा सा ये यहाँ से 5 मिनट की उस पर नीचे जहाँ पे कैंपिंग हमने लगाई हुई कैंप अपने सारे। वापसी पहुँच गए। ये जीप खड़ी है, दुकान है, यहाँ से गाइड मिलता है। और अभी वापसी जाना है हमने नीचे। 2 से 3 मिनट का रास्ता है जहाँ पे हमने कैंप लगाए हुए हैं, तो वहाँ जाके खाने का कहेंगे, फिर रात का खाना, फिर इंशाल्लाह सुबह का सफ़र। ये शारान से वापसी जाते हुए कहते हैं जंगल पता चला है, घूम के पता चलता है जंगल का, हर तरफ दरख्त। ये कि थोड़ा खूबसूरत है, खूबसूरती के लिहाज से बहुत ज़बरदस्त है। अरे निकले बारिश पे आ रही है। ओहो, वो अचानक हमें माड़ा है, ਕੱਢ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਕੈਂਪਿੰਗ ਕੱਢ ਕੇ ਬਾਹਰ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਸਿਰਫ ਹਵਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਉਹ ਲੈ ਠਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਆ ਰਹੀ। ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਫੁੱਲ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦਾ ਵੈਲ ਸਰਦੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਫੁੱਲ। ਅੰਜਨੇ ਇਹਦੇ ਹਾਰ ਹੁੰਦਾ ਛੋਟੀ ਹੈ ਜੀ, ਅੰਜਨੇ ਇਹਦੇ ਹਾਰ ਹੁੰਦਾ ਪੀਰ ਚਨਾਸੀ। ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੇਣੀ ਵੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਲਾਜ਼ਮੀ ਸੈਂਡ ਕਰਨੀ है उसमें कैंपिंग करते हुए। ये वाली। सॉरी यार वीडियो नहीं देनी। और ये मुझे मिले किधर है, ये नारायण ब्रिज पे ना ऊपर जा रहे थे, सैफुल मलूक, झील सैफुल मलूक जाके रात उधर स्टे करेंगे। इनके पास ये टेंट जो पीछे लगा हुआ है ना, ये टेंट था, और ये भी रास्ते में खरीदा इन्होंने। 4 बंदे थे ये। 2 स्किप कर गए, वो चले गए, वापस चले गए। तो मैंने इनकी हालत देखी तो मैं ऊपर से जी ये कैंप के अंदर के मनाजिर। और ये सोने की तैयारी हो रही है। ये जी कैंप के बाहर का माहौल है। इस टाइम पे फुल बादल गरज रहे हैं, खतरनाक मौसम हो रहा है शारान फॉरेस्ट में। और बिल्कुल एंड पे कैंप लगाया हुआ मैंने। बारिश के असरात हैं, जो पे बादल गरज रहे हैं।